सब कैसे हैं। तो मैं एक चीज़ दिखाना चाहती हूँ आप लोगों को। ये जो मशरूम है, कौन सा मशरूम है आप लोग ज़रूर बताइएगा। देखिए, मेरा तबीयत थोड़ा ख़राब है तो इस वजह से गले का हालत बहुत ही ख़राब है, तो इसको स्किप कर दीजिएगा। इस मशरूम को देख के बताइए कौन सा मशरूम है। मुझे पता नहीं, आप लोग को पता होगा तो ज़रूर बताइएगा। इस मशरूम का नाम क्या है। देखने में तो बहुत सुंदर लग रही है, एकदम पूरा फैला के इधर टोपी जैसे लग रहा है। पता नहीं कौन सा मशरूम होगा, तो आप लोग को पता होगा तो ज़रूर बताइएगा।